गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज लिखा है 11/8/2020 क्लास हमारी एलकेजी है। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश का पेज नंबर 15 से। बेटा पेज नंबर 15 में आपको दिया हुआ है साउंड ऑफ वॉवल आई। आज हम करेंगे, कई बच्चों को ये कार्य दो की करना है बेटा। फर्स्ट हमारा HIM हिम, HIN हिम, BIT W